ट्रेन के आखिरी डिब्बे पर आपने क्रॉस एक्स का निशान जरूर देखा होगा, पर क्या आप जानते हैं कि ये एक्स का निशान क्यों बना होता है? दरअसल भारतीय रेलवे द्वारा ट्रेन के डिब्बों पर बनाए गए ज्यादातर निशान और संकेत रेल कर्मचारियों के लिए होते हैं। ये क्रॉस यानी एक्स हमेशा ट्रेन के आखिरी डिब्बे पर ही लिखा जाता है, जिससे स्टेशन पर तैनात रेलवे कर्मचारियों को ये पता चल सके कि पूरी ट्रेन किसी भी हादसे का शिकार हुए बिना एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन पर सही सलामत पहुंची है।